तो गाइस कदीमा ले लिया, पैसा ले लिया। तो गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज हम जा रहे हैं हाट पे। अभी मैं अकेले हूँ, अभी जाऊँगा चंदन के पास, उसको भी लेके जाऊँगा और पैदल ही जाऊँगा क्योंकि साइकिल कहीं और है तो दूसरी जगह से साइकिल उठाऊँगा। उसके बाद जाऊँगा मैं हाट पे और उसके बाद हाट का रिव्यू देता हूँ आपको। एकदम मज़े रिव्यू होता है। चल पैदल चल रहे हैं। साइकिल कहाँ है वो मेरे को पता नहीं, वो चंदन को पता है कौन किसके पास साइकिल है रखा हुआ, उधर से लेके जाएंगे साइकिल। साइकिल इधर से उठा लिया, इधर रखा था और चंदन साइकिल लेके जा रहा है और मैं भी जाएगा ना साइकिल पे बैठ के। या तो साइकिल मैं चलाऊंगा, चंदन बैठेगा पीछे, या तो मैं पीछे बैठूंगा, चंदन साइकिल चलाएगा फिर चंदन। चलो चले। तो हमारे गांव का ये रोड है, अभी बहुत पुराना रोड है तो अभी तक ये नहीं बना, रोड बनेगा, उसको बनने में काफ़ी टाइम लग जाए। तो हम लोग का हाट पे जाने का ये रास्ता है शॉर्टकट। और मैं साइकिल चला रहा हूँ और आगे का नज़ारा बहुत अच्छा है, हरा भरा। ये देखिए कितना अच्छा है। ये मेरे गांव के पास में जो इतना सारा बंदर है, अच्छा लग रहा है देखने। खेतों में खेलने आता है और थोड़ा कुछ खाने का मिल जाए, गेहूं का दाना, वो सब के लिए लाते हैं। अभी बाबा जी उधर ही जा रहे हैं। हमें डर है कि बाबा जी को न काट ले बंदर, लेकिन बाबा जी सुनेंगे नहीं। ठीक है, आज हम लोग हाट पे पहुंच चुके हैं। अब यहाँ से हरा भरा सब्जी लेके फिर कुछ खा के और अपना BMW साइड में लगाएंगे। ये देखिए, कोई BMW ना उठा ले। ये शाहपुर का हाट है। चलिए। और यहाँ पे मंटू साइकिल लगा के इसको लॉक कर दो, नहीं तो यहाँ से साइकिल भी चोरी हो जाता है। तो साइकिल को लॉक कर दिया और हम लोग चलते हैं अभी हाट पे। हम लोग तो हाट आ गए लेकिन झोरा लेके ही नहीं आए। अभी कहीं झोरा मिल जाए, दोनों का हाथ खाली है, झोरा ढूंढ रहा हूँ कहीं मिल जाए, उसके बाद झोरा में लेंगे सब्जी फिर चलेंगे। झोला मिल गया। झोला बेचे छिए केना दे छिए? तो कपड़े वाले भैया के पास झोला मिल गया मेरे को। दियो ना वो झोला चेक किया जा रहा है इससे। करो कि फटा है कि नहीं, मजबूत है कि नहीं, वो चेक कर रहे हैं। बाबा के पास से झोला ले लिए। अब हम लोग जाएंगे हाट पे, सब्जी लेंगे, उसके बाद चलते हैं घर। केना दे छिए? 20 रुपये किलो। दो रंग की क्या है? तो गाइस ये रहा साग, ग्रीन रेड। हरा लेबे तो बाबा जी साग वजन कर रहे हैं, कुछ कम नहीं करवे? तो साग में थोड़ा सा भी कमी नहीं किया। 1-1 किलो दियो। हाँ, क्योंकि साग ले रहे हैं ना, साग बहुत टेस्टी होता है खाने में, इसीलिए साग ले रहे हैं। 80 के परवल। भाई सब्जी बहुत महंगा हो गया है। तो उस दिन का बड़ा कदीमा अभी तक रखा हुआ था, वही आज काटा है, मैं भी लूँगा कदीमा। मेरे को भी दे दो। क्या बोला तूने? कदीमा दियो। कदीमा को पहले हाँसू से काटा जाता है, उसके बाद पीस निकालेगा। देखो कैसे काट रहा है। वाह, कितना अच्छा लग रहा है कदीमा देखने में। ये जो कदीमा खाओगे बॉडी बिल्डर बन जाओगे। तो गाइस कदीमा ले लिया, पैसा ले लिया। थैला में ले लिया। ये प्याज तो देखने में मज़ा लग रहा है। आलू भी बहुत है, टमाटर भी है, सब सब्जी सब है। और ये रहा हाट का नज़ारा। इधर सब चीज़ का बीज मिल जाएगा। खीरा, करेला, झुमनी, भिंडी भी, तरोई का भी बीज मिलता है इधर। हर चीज़ का बीज है जो आप देख सकते हैं। लिया। तो गाइस हाट पे हो गया अंधेरा और हम लोग दिखता भी नहीं होगा,
घर पे जाके वीडियो लास्ट करते हैं। अभी सब्जी ले लिया है, चल रहे हैं। और ये रहा चंदन जो कि थोड़ा थोड़ा दिखता है इस दुकान की लाइट की वजह से। तो अभी चलते हैं, चलो। साग लिया है एक हाथ में,